दिल्ली में फिर चला बुलडोजर। अशोक विहार के जेलरवाला बाग में डीडीए की बड़ी कार्रवाई। अवैध झुग्गियों पर चला ताबड़तोड़ बुलडोजर। लोग करते रहे गुहार, लेकिन किसी ने नहीं सुनी। 250 पुलिसकर्मी और एसटीएफ की टीम तैनात। माहौल बना तनावपूर्ण। 200 से ज्यादा झुग्गियां, जमींदोज लोग अपने सामान को बचाते रहे। कुछ अफसरों के सामने हाथ जोड़ते दिखे। ये कोई पहली कार्रवाई नहीं है। 11 जून को कालकाजी के भूमिहीन कैंप में भी चला था बुलडोजर, जहां 1200 घरों को तोड़ने की तैयारी की जा रही है। अब सवाल यह है, इन लोगों का क्या होगा? जुड़े रहिए ऐसी और अपडेट्स के लिए। फॉलो करें अभी